chief everyone. So I request our honorable director sir and principal ma'am to escort our chief guest to hoist the national flag. Everyone please stand at attention for the national anthem. Yeah.
पश्चिम उत्तर दक्षिण चारों ओर से हवाओं का स्पर्श पाने वाली आत्मा के उत्कर्ष का एवरी स्टेज परफॉर्मेंस इन इंडिया बिगिंस विद अ डांस फॉर्म ऑफ इट्स ओन कल्चर एंड ट्रेडिशन दैट इज द इंडियन क्लासिकल डांस विच इज अ सिंबल ऑफ सोफिस्टिकेशन एंड ग्रेस टुडे हाउएवर इंडियन क्लासिकल डांसेस आर समवेयर इट्स आइडेंटिटी इज गेटिंग लॉस्ट सो टू रिमाइंड द होल ऑडियंस अबाउट our country's culture and tradition, we are going to present a very elegant classical dance performance. Is a tribute to the founding fathers that their work has endured in spite of a lot of strains and stresses. Speech, which will enlighten all of us about our current achievements and lackings. So for that, I'm calling Shamaila Mumtaz of Standard 6. A very delightful morning to everyone. First of all, I wish you a very happy Republic Day. 26th of January 1950 honors the date when the drafting committee headed by Dr. P.R. Ambedkar declared the Indian Constitution and our country became a sovereign, socialist, secular, democratic republic. Our great freedom fighters have struggled a lot to proclaim the Purna Swaraj in India. So on this auspicious occasion, we must salute those prominent leaders such as Mahatma Gandhi, Pandit Jawaharlal Nehru, Subhash Chandra Bose, Maulana Abdul Kalam Azad and many others whose relentless efforts made us free from the trailing clutches of the British rule. After becoming an independent republic nation, our country has developed a lot and is now being counted among the powerful nations. India is a country of great men and women, a country of rich and cultural diversity, and a country with plentiful natural and intellectual resources. It is no wonder that we are one of the fastest growing economies in the world now. Also, we are the third largest military power in the world. And it is our ISRO's Chandrayaan 1 which discovered water on Moon. Let me give you an example of what the supreme powers of the world think about Indians. Once, when the top CEOs of the Silicon Valley were asked that why do they hire a large number of Indians, they replied that if they don't hire the Indians, they would make their own Apple, Microsoft and Google. So basically, we can say that in all the different fields such as science, technology, agriculture, sports and politics, our achievements are just marvelous. But together with so many great developments, some drawbacks have also arisen. We are still fighting with crime, corruption and violence in the form of terrorist attacks, rape, cybercrime, riots, mob lynching, etc.
So there is a serious need to come together to save our country from such slavery, as it is pulling our nation back from going to its mainstream of development and progress. So on this day, we should take an oath under this tricolor to preserve our country's real meaning, position, status, and most importantly, culture of humanity. And let me tell you that Honey Holy Trinity School is always first in the queue for promoting the culture of humanity, as our slogan states, humanity, our religion. So I request all the people present here to stay united, as where there is unity, there is always the victory. Thank you. Jai Hind, Jai Bharat. Thank you, Shamaila. जब एक छोटे बच्चे ने आलू से पूछा कि आलू कचालू बेटा कहाँ गए थे, तो उसने जवाब दिया कि वो बैंगन की टोकरी में सो रहा था। आप सभी सोच रहे होंगे कि अचानक से मैंने नर्सरी की स्टोरी सुनाना क्यों शुरू कर दिया। एक्चुअली नर्सरी एंड केजी क्लासेस आर द गोल्डन फेजेस ऑफ आवर लाइफ। Although these small kids are not aware about the hard struggle of the freedom fighters, but still, on this day, they dance to the fullest, celebrating their own freedom from books and copies. So, अगली performance लेकर आ रही है Honey Holy Trinity School की कुछ नन्ही angels, और उनके साथ हम देखेंगे एक आलू कचालू और बैंगन का झगड़ा, नानी माँ की कंजूसी और लाला जी का केले के छिलके पर फिसलना। So please put your hands together, everyone.
Singh to come and introduce our chief guest. To all of you. On behalf of the school management, I feel great honor to welcome our chief guest, Ms. Mamata Priyadarshi, an IFS. Worthy daughter of a worthy father, Sri Ashok Kumar Priyadarshi of Bihar, Patna. She is quite young, energetic, dynamic, and an able administrator. She did her schooling from St. Joseph Convent, Bhatipur, Patna, and did her bachelor and master from Patna Science College. She must have been a brilliant student, and by virtue of her talent, she qualified UPSC in 2010 batch. She underwent to Mussoorie, Dehradun, and got her first posting as DFO at Latihar, Jharkhand, and got subsequent posting at Devgar. It is our privilege that presently she is posted at Giridih. Her hobby includes bird watching, photography, and teaching. She is keenly interested in social welfare activities. One important aspect of her personality is that she has soft feeling and compassion for those who are needy and deprived. For this reason, she pays frequent visits to old age home and orphanage like Saraskult located at Devgar. Lastly, I would like to thank her for giving her consent to come here as a chief guest. Thank you so much. Members of the school and my dear students and other honorable dignitaries present here in the campus. And of course the print and the electronic media. आप सभी को मैं नमस्कार करती हूँ, आभार व्यक्त करती हूँ कि आपने मुझे ये अवसर दिया कि मैं यहाँ आ सकूँ और आप सबों को संबोधित कर सकूँ. सबसे पहले आई विश यू ऑल अ वेरी हैप्पी रिपब्लिक डे. थैंक यू. आई वुड लाइक टू टेल यू समथिंग. ये एड्रेस मैं सबसे पहले बच्चों के लिए करना चाहूँगी. आप सभी बच्चे जो अभी पढ़ रहे हैं क्लास वन से लेकर हायर स्टैंडर्ड्स तक, आप सबों का प्रभु ह्यूमैनिटी आर रिलीजन इटसेल्फ कन्वेज दैट देयर इज अ डीप सेंस ऑफ ग्रैटिट्यूड टू द ह्यूमन, टू द कंट्री एंड टू गॉड. ये इस लोगों से इस चीज को मैंने समझा है. एंड आई स्पेशली थैंक डायरेक्टर सर फॉर टेकिंग आउट चूजिंग दिस एज द लोगो ऑफ द स्कूल. My special gratitude to director sir. बच्चों को मैं ये बताना चाहूंगी कि जब हम बच्चे होते हैं, शायद आज से कुछ साल पहले आपकी तरह मैं भी बच्ची थी, उस समय हम ये नहीं समझते हमारे लिए क्या सही है क्या गलत है. आपको बस एक छोटी सी बात कहूंगी कि हमें पढ़ना लिखना बहुत जरूरी है, सबों को अच्छे से पढ़ाई करनी चाहिए, बेस्ट परफॉर्मेंस देनी चाहिए, लेकिन उससे ज्यादा जरूरी है कि हम एक अच्छे इंसान बन सके. एक अच्छा इंसान बनना बहुत जरूरी है. हमने यूपीएससी क्वालिफाई किया या नहीं ये कोई नहीं देखेगा, लेकिन हमारे आसपास के जितने लोग हैं वो हमारी प्रतिभा, हमारी क्षमता और हमारे कैरेक्टर से प्रभावित होते हैं. इसीलिए सभी बच्चों से ये आग्रह है, अनुरोध है कि एक अच्छा इंसान बनने की सबसे पहले कोशिश की जाए. साथ में लाइफ में कुछ अपने कद से ऊंची से ऊंचे पोस्ट, ऊंचे से ऊंचे ओहदे को प्राप्त करने की कोशिश की जाए. एंड माइल्स टू गो बिफोर आई स्लीप, एंड माइल्स टू गो बिफोर आई स्लीप. साथ में अगर इसे हिंदी में कहा जाए तो कुछ लोग यहाँ अभिभावक गण आए हुए हैं, उनके लिए अगर इसे मैं हिंदी में कहूँ तो रश्मि रथी के कुछ लाइंस मैं कहना चाहूंगी. रश्मि रथी में कहा गया है, मानव जब जोड़ लगाता है पत्थर पानी बन जाता है, मेहंदी जब सहती है प्रहार बनती ललनाओं का श्रृंगार, गुण एक बड़े से बड़े प्रखर है छिपे मानवों के भीतर, वसुधा का नेता कौन बना, विश्व विजेता कौन बना, जिसने न कभी आराम किया विघ्नों में रहकर काम किया. आप सभी बच्चों के लिए आज के दिन मेरा यही मैसेज है कि खूब मन लगाकर पढ़ाई करें, खूब मेहनत करें. एंड आई गिव
a deep sense of gratitude to all the faculty members, to all the teachers, जिन्होंने इतनी मेहनत करके इन बच्चों को इस मुकाम तक लाया है. स्पेशल ग्रैटिट्यूड टू प्रिंसिपल मैडम एंड डायरेक्टर सर कि उन्होंने स्कूल की स्थापना करके इस मतलब गिरिडीह जैसे छोटे से जिले में इस तरह का प्रयास किया है. आई एम हाईली इम्प्रेस्ड बाय कमिंग टू दिस स्कूल. थैंक यू ऑल. आई रिक्वेस्ट इमरान सर टू प्लीज ब्रिंग द मोमेंटो. आई रिक्वेस्ट आवर ऑनरेबल डायरेक्टर सर टू प्लीज कम ऑन स्टेज and present. Give a big hand everyone, come on. Aalu Kashalu beta kahan gaye the? The whole group, they have to come to the stage. She wants to take a photograph with us. I will welcome. In this, I will tell you that when I first met the band, I realized that such people are very few. They are so humble, so high on the post, so humble, so disciplined, so living, and so rastaprem. Inside, you have seen that children are calling to take this photograph.
तरफ जाना पड़ रहा है तो मेरा आप सभी से अनुरोध है कि जोरदार तालियों के साथ उनका आभार प्रकट करें. थैंक यू सो मच मैम फॉर कमिंग हियर एंड ग्रेसिंग द ब्यूटी ऑफ द ओकेजन. जिसे 15 अगस्त 1947 को सुभाष चंद्र बोस, भगत सिंह,
महात्मा गांधी, मौलाना अबुल कलाम, चंद्रशेखर आजाद और ना जाने कितने देशभक्तों एवं शहीदों के अथक संघर्ष एवं कुर्बानियों के बाद हमें आजादी मिली। हम भारत आजाद तो हो गए, परंतु अंग्रेजों द्वारा लंबे शोषण एवं अत्याचार के कारण देश की रीढ़ की हड्डी मानो जर्जर हो चुकी थी, जिसे सुदृढ़ करने के लिए 26 जनवरी 1950 को 21 दफों की सलामी के साथ आगाज हुआ एक सशक्त संविधान का, जिसके तहत सभी को स्वतंत्रता, समान अधिकार एवं सम्मान मिला, जिसका श्रेय डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को जाता है। फिर क्या था, एक सशक्त संविधान पाकर हमारे समक्ष सफलता की सीढ़ियों की कतार लग गई। हमने अपने ही देश में नहीं बल्कि विश्व के हर कोने में, हर क्षेत्र में अपना परचम लहराया। एक और जहां इसरो द्वारा काटोसेट 2 के साथ 104 सैटेलाइट का परीक्षण किया, उसमें काटोसेट 2 विश्व कीर्तिमान स्थापित किया है, वहीं दूसरी ओर विश्व धरातल पर भारत ऐसा चौथा देश होगा जो गगनयान भेजेगा, जिसमें 3 अंतरिक्ष यात्री भी होंगे। इसके अलावा जीसेट 2, अग्नि 5 जैसी चकाचौंध कर देने वाली उपलब्धियों ने विदेशियों को दांतों तले उंगलियां दबाने पर मजबूर कर दिया। आज हम गर्व, स्वाभिमान, श्रेष्ठता एवं सफलता की बड़ी बड़ी बातें करने का साहस रखते हैं, परंतु इस सफलता एवं उपलब्धियों के साथ कुछ बुराइयों ने भी जन्म लिया। हमारी सांस्कृतिक अस्मिता का क्षरण हुआ, मर्यादाएं टूटने लगी, नैतिक मानवें ढीले पड़ने लगे, स्वार्थ परमार्थ पर हावी होने लगा। नतीजा, हम भारत लक्ष्य से भटकने लगे। एक ओर जहां मॉब लिंचिंग जैसी घटनाओं से न्याय व्यवस्था की धज्जियां उड़ गई, वहीं दूसरी ओर भारत माँ के बेटे अपने ही रक्षकों यानी हमारे साबात सैनिकों पर पत्थरबाजी कर अपने ही भाइयों को आघात पहुंचा रहे हैं। जाति एवं धार्मिक भेदों ने अपनों को ही अपना दुश्मन बना लिया है। मैं तो ये कहती हूँ, ये नफरत बुरी है, न पालो इसे, ये नफरत बुरी है, न पालो इसे, दिलों में फलिश है तो अब निकालो इसे, ना तेरा ना मेरा, ना इसका ना उसका, ये हम सबका वतन है संभालो इसे, ये हम सबका वतन है संभालो इसे। आज मैं इस पावन दिवस पर सलाम करती हूँ सच्चे देशभक्तों को, जो सैनिक बन शहीदों के चिरसंचित स्वप्न को साकार करने के लिए कभी ठंड में ढिल कर तो कभी धूप में चलकर अपने रगों में लोहा भरकर, जिनके दिल की बस एक ही तमन्ना है, हर किसी के दिल पर एक दास्तान लिख जाऊंगा, हर किसी के दिल पर एक दास्तान लिख जाऊंगा, जाते जाते जमीन पर आसमान लिख जाऊंगा, अगर किसी ने देखा, अगर किसी ने देखा आंख उठाकर मेरे हिंद को, उसके सीने पर खून से हिंदुस्तान लिख जाऊंगा, हिंदुस्तान लिख जाऊंगा। आज मैं यही कहती हूँ कि आइए पावन दिवस पर हम सब यह प्रतिज्ञा ले कि हमें स्वार्थी लोगों के झांसे में नहीं आना है, देश में व्याप्त सारी बुराइयों का नाश कर देश की अस्मिता, एकता एवं अखंडता को बनाए रखना है। जय हिंद, जय भारत। When I go in the lap of memories, my mind reveals a lot of stories. Okay, so may we all know that which memory is the best among all those? The best memory. Keep jumping.
daddy ke qareeb hote hain. Of the Indian
gave us the freedom from the clutches of a long slavery of the Britishers. Sana, क्या तुम्हारे toothpaste में नमक है? इमा, ये कैसे informal बातें कर रही हो? चुपचाप से answering कर दे, वरना miss नहीं भी बोलेगी, एक काम भी आओ, वो भी ठीक से नहीं. Sana, please बताओ ना, क्या तुम्हारे toothpaste में नमक है? No, इमा, मेरे toothpaste में नमक हो या ना हो, पर मेरे खून में मेरे देश का नमक जरूर है. अरे वाह, इस बात पर तो इसको बता तालियां बज दिए भाई. अगली परफॉर्मेंस हमारे दुश्मनों को ये दिखाने के लिए है कि हम इंडिया के असली सुल्तान हैं और हम अगर चाहें तो किसी को भी चारों खाने चित कर सकते हैं और किसी के भी पुर्जे फिट कर सकते हैं.
जाते हैं, हर दिल को ये भा जाते हैं। वो इश्क वतन से या हुस्न से ये करते हैं तो निभाते हैं हर बात में नंबर वन। सवाल पूछने से पहले हम सब मिलकर बापू को याद करें। लाठी पकड़े चलते थे वो शान से, सालिम का पे थर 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 सुनकर उनका नाम रे। ओ, पर था उनका छोटा सा और सरपट उनकी चाल रे, दुबले से पतले से थे वो चलते सीना तान गए। सरहद की कोई शाम आए, काश मेरी जिंदगी मेरे वतन के काम आए। न खौफ है मौत का और न आरजू है जन्नत की, मगर जब कभी जिक्र हो शहीदों का, काश मेरा भी नाम आए, काश मेरा भी नाम जहाँ रहे
वही थोड़ी दूर है घर मेरा, मेरे घर में है मेरी बूढ़ी माँ, मेरी माँ के पैरों को छू के तू उसे उसके बेटे का नाम मैं वापस आऊंगा, मैं वापस आऊंगा फिर अपने गाँव में उसी की छाँव में, क्या माँ के आँचल से गाँव के पीपल से किसी के काजल से किया जो वादा था वो निभा। तो इसी बात पर एक शेर सुनाना चाहूंगी, इरशाद फरमाना। इरशाद, उम्मीद में जिए जाते हैं, जिंदगी को जहर की तरह पिए जाते हैं। उम्मीद में जिए जाते हैं, जिंदगी को जहर की तरह पिए जाते हैं। एक आप लोग हैं कि तालियां बजाते ही नहीं, और एक हम हैं कि बस इंतजार किए जाते हैं। तो इसी बात पर मैं भी एक शेर सुना ही देती हूँ, इरशाद फरमाना। इरशाद, इरशाद, अपनी कदरदानी को इस तरह ना छिपाइए, अपनी कदरदानी को इस तरह ना छिपाइए, अगर प्रस्तुति पसंद आई हो तो जोरदार तालियां बजाइए। नाउ आई रिक्वेस्ट आवर मोस्ट रिस्पेक्टेड एंड डिग्निफाइड प्रिंसिपल मैडम अनिता सिन्हा टू कम ऑन स्टेज एंड से फ्यू वर्ड्स। प्लीज पुट योर हैंड्स टुगेदर। Dignitaries of this locality, parents, guardians, and dear students, wish you all a very happy Republic Day. It is our pleasure to celebrate this day with great enthusiasm. This is a day for all of us to celebrate and honor our country and its sovereignty. This is a day to remember with gratitude the enormous efforts and sacrifices of millions of freedom fighters whose blood and sweat gave us freedom. I salute Sardar Bhagat Singh, Netaji Subhash Chandra Bose, Maulana Abul Kalam and many others. After independence, there was one another event, very important historical day, that was 26 January 1950. On this very day, our constitution came into force, and credit goes to our talented leaders of Constituent Assembly and Drafting Committee, Dr. Bhimrao Ambedkar, Dr. Rajendra Prasad, Shyama Prasad Mukherjee, and many others. The preamble of the constitution declares the country a sovereign, socialist, secular, democratic republic. Republic means its citizen. Republic means the head of the country will be elected by its citizen. That means citizens are important. You may say that they are the pillars of this country, and they are contributing a lot to make this country the strongest one. The farmers who feed the republic, the doctors who heals the republic, the teachers who educate the republic, the soldiers who defend the republic, the scientists who innovates for our republic, the mothers who nurture for the republic. All are extending helping hand to make our India stronger. And to inculcate, to instill the feeling of patriotism among our students also, among our children also. For such noble objective, we are organizing such type of programs so that our students, the future of the nation,
can learn something, because they have to protect the freedom and sovereignty of this country. Dear parents, आपसे मैं ये कहना चाहूँगी कि आप सब जो आज ये प्रोग्राम देख रहे हैं, अपने बच्चों को परफॉर्म करता हुआ देख रहे हैं, वो सचमुच की जाती है तब ये स्टेज पर आते हैं. I heartily thank all the teachers for their efforts and accepting this challenge, because this is tremendously difficult. I congratulate all those teachers who extended helping hand. We are at your kind service since 1994. इस स्कूल की स्थापना 1994 में 9 जनवरी को हुई थी और आज यह स्कूल पूरे 25 वर्ष पूरे कर चुका है. इस अवसर पर मैं आप सबों को हार्दिक बधाई भी देती हूँ. ये आपके सहयोग और विश्वास के कारण ये संभव हो सका है कि हम आपके बच्चों को जो कुछ एक बड़े स्कूल में मिलना चाहिए कोशिश करते हैं. वी आर ट्राइंग आवर बेस्ट टू प्रोवाइड ईच एंड एवरीथिंग व्हाट एवर इज अवेलेबल इन द हाई स्टैंडर्ड स्कूल. हमारे पास वेल इक्विप्ड लैब है, वेल मेंटेन कंप्यूटर लैब भी है. स्टूडेंट्स वहाँ जा रहे हैं, सीख रहे हैं, बच्चे को सीखते हैं और बहुत ही जल्द, बिकॉज इट इज़ अंडर वे, प्रोसेस इज अंडर वे, प्लस टू हम लोगों का बहुत ही जल्दी बहुत करीब आ चुके हैं हम लोग इसके, और हम लोगों को ये मिलने जा रहा है. इसके लिए फिर से मैं आप लोगों को बधाई देना चाहूँगी. एंड लास्ट ईयर आवर 10th स्टैंडर्ड स्टूडेंट्स डिड वेरी वेल. वन ऑफ आवर स्टूडेंट्स हैज गॉट स्पेशल मेरिट सर्टिफिकेट for getting 100 out of 100 in social science, and we are really proud of all those students. More than 12 or 15 students got more than 95% marks. Really it is praiseworthy. I congratulate our teachers also as well as my students. Mere bachcho, main aapse bahut khush hu. Aap mehnat karte ho, aapki mehnat rang lati hai, aapke mata pita ka ye sapna hai, usko aapko pura karna hai. ये बताते हुए मुझे हर्ष हो रहा है कि इस बार भी हमारे विद्यालय से 13 विद्यार्थियों का चयन जवाहर नवोदय के लिए हुआ है और वे लोग वहाँ पर पढ़ रहे हैं. लास्ट टाइम 5 दिसंबर को हम लोगों ने स्पोर्ट्स डे ऑर्गेनाइज किया. निर्भय शाहबादी जी हमारे MLA यहाँ पर उपस्थित थे, पुष्पा कुजूर जी जो DO हैं गिरिडीह की, और DSC सर कबला जी, वो सभी लोग उपस्थित थे और करीब करीब 100 से अधिक बच्चों ने उसमें प्राइज जीते. वी आर डूइंग आवर बेस्ट एंड वी वांट टू मेक आवर स्टूडेंट द बेस्ट वन ऑफ दिस टाउन, ऑफ दिस स्टेट, ऑफ दिस कंट्री. एंड दिस टाइम स्टैंडर्ड 10 इज ऑल्सो गोइंग टू अपीयर, दिस बैच इज गोइंग टू अपीयर. आई थिंक आवर स्टूडेंट्स आर ऑल्सो नियर बाई. उनसे मैं खास उनके लिए कुछ कहना चाहूँगी. यू गो, माई बेस्ट विशेज आर ऑलवेज विथ यू. यू स्टडी प्रॉपरली, ट्राई टू फिक्स हैंडसम मार्क्स. ऑब्स्टेकल्स मे कम बट डोंट गेट अफ्रेड ऑफ, दे विल मेक यू स्ट्रॉन्गर. एक कहा जाता है, मिटा दे अपनी हस्ती अगर कुछ मर्तबा चाहे, मिटा दे अपनी हस्ती अगर कुछ मर्तबा चाहे, कि दाना खाक में मिलकर घुले गुलजार होता है. प्रयास करो, आपको सफलता जरूर मिलेगी. और एक बच्चों के इन दोनों छोटी सी समस्या का मैं जिक्र करना चाहूँगी. आज हमारे बच्चों में छोटी छोटी बातों को लेकर एग्रेसिव हो जाते हैं वे. आपने मेरे दोस्त को पीटा, मैं आपके दोस्त को पीटूंगा, ग्रुप बना कर लाऊंगा, उनको पीटूंगा. मैं चैलेंज करती हूँ आप जैसे नौजवानों को, यदि हिम्मत है तो सीना चीर के दिखाओ भारत के दुश्मनों का. आपस में क्या लड़ते हो, अपने भाइयों पर हाथ क्यों उठाते हो,
ये तो तुम्हारे ही भाई, ये कौन सी मर्दानी है? पटक कर सीना छलनी कर दो अपने भारत माँ के दुश्मनों का, खून उठाकर ले आओ उनका, मैं तिलक लगा दूंगी आपके माथे पर। ये कोई मर्दानगी नहीं हुई कि अपने ही भाइयों अपने ही बहनों के ऊपर हाथ उठाया। सोचो तो जरा उस सरदार भगत सिंह के बारे में, सोचो तो जरा चंद्रशेखर आजाद के बारे में, क्या कहती होंगी उनकी आत्माएं? क्या वे आपकी तरह जांबाज नहीं थे? उन्होंने जीवन दिया, देश के लिए दिया, उन्होंने खून बहाया, लेकिन देश के लिए दिया। मैं भी आपको ललकार कर कहती हूँ कि अगर आपको खून बहाना ही है तो नापाक इरादे वाले दुश्मनों का खून बहाओ, भारत के दुश्मनों का खून बहाओ और लेकर आओ उनको मेरे साथ, मैं माला पहनाऊंगी तुम्हें। अपने भीतर देश प्रेम को उबलने दो और जीवन में कभी मुश्किल आए तो एक बहुत ही अच्छी सी कविता से मैं अपने वाणी को विराम देना चाहूंगी। मैं बहुत ही इंप्रेस्ड हुई थी इस कविता से, सिन्हा सर की लिखी हुई है। जीवन के पथ हैं पथरीले, ऊबड़ खाबड़ और कंकरीले, कभी धूल कभी ऊंचे टीले, कभी समतल तो कभी रेतीले, इसी राह पे हमको चलना है, पत्थर और धूल बिछोना है, गिरकर भी हमें संभलना है, आगे ही सदा निकलना है। तप कर ही सोना कुंदन है, जलकर ही अग्नि ईंधन है, मरकर ही जीवन नूतन है, डर कर ही जीवन बंधन है। बंधन को तोड़ के रख देंगे, तूफान को मोड़ के रख देंगे, विघ्नों को फोड़ के रख देंगे, मुश्किल को निचोड़ के रख देंगे। सूरज अगर ना बन पाए दीपक बनकर जल सकते हैं, 100 मील अगर ना चल पाए 2-4 कदम चल सकते हैं, 2-4 कदम चल चल कर भी मीलों की दूरी तय होगी, हम हार न माने चलने से आखिर में हमारी जय होगी, हम हार न माने चलने से आखिर में हमारी जय होगी। तो आप लोगों से मैं ये कहना चाहूंगी कि हिम्मत मत हारो मेरे बच्चे, कभी फेल होते हो, कभी कम मार्क्स आते हैं, तो अपनी कमियों को देखने की कोशिश करो और फिर से अपने धूल को झाड़ कर खड़े हो जाओ और फिर से पूरे हिम्मत और जोश के साथ पढ़ाई शुरू करो और अपने देश का, अपने स्कूल का, देश का नाम रोशन करो, विश्व में अपनी पहचान बनाओ। ये हमारा आशीर्वाद है आप लोग हमारे बच्चों को। और आप सभी से मैं एक बार निवेदन करूंगी कि जोर से आप लोग जय हिंद का जयकारा करें। जय हिंद, मैंने अपने डायरेक्टर सर हेड सर से सीखा है, सर मुमताज अली साहब से। थैंक यू, गिव अ ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज एवरीवन, कम ऑन। थैंक यू मैम फॉर योर वैल्युएबल वर्क, रियली यू आर द बिगेस्ट इंस्पिरेशन फॉर ऑल द स्टूडेंट्स। इंडिया इज वन ऑफ द रिचेस्ट कंट्री व्हेन इट कम्स टू द कल्चर हेरिटेज, व्हिच इज रिफ्लेक्टेड इन द यूनिक डांस फॉर्म, the vibrant movements, music, lyrics, costumes and color of the Indian folk dances depict the story of the land they come from. India is known for its unique festivals and celebrations. The clothing in India differs with its geographical base. Every ornament with its traditional wear has its own amazing ring. So ladies and gentlemen, our next Pakistan ki choriya, a Marathi mulgi and some Gujarati girls are going to set the stage on fire with their power pack performance. Please put your hands together for them. Pinga ga pori, pinga ga pori, pinga ga pori, pinga.
Jai Hind.